वालेकुम जी। आज हमारे पास ये अली 3510 रिसीवर आया है। इसमें जो मसला है, इसकी वीडियो आ रही है लेकिन इसकी ऑडियो नहीं आ रही। आज हमने वो क्लियर करनी है। वो क्लियर किस तरह करते हैं वो देखते हैं। ये ठीक है, जिसकी ये डिस्प्ले आ रही है उसके साथ ये देखे, ये आ रहे चैनल लेकिन इसके साउंड नहीं आ रहा। ये देखिए जी, ये इसकी ये ग्राम आ रही है दोनों पॉइंटों पे एलसीडी की, लेकिन ये देखिए ये आवाज़ नहीं आ रही। आज हमने ये क्लियर करनी है। ये देख लें, यहाँ पे ये भी है, ये जो असेंबली ट्रांसफर लगा हुआ है। ठीक है जी, ये हमने ओपन कर लेना है। ये ओपन करने के बाद ये जो साथ में एसएमडी कैपेसिटर है, यहाँ से हमने 1 यूएफ कैपेसिटर लेके ना ऑडियो के साथ हमने कनेक्ट कर लेना है। हमने ये भी ट्रांसफर इसमें से ओपन कर लिया है। एसएमडी इधर रखिए। इसका अभी हमने यहाँ से जो हमारे पास 1 यूएफ कैपेसिटर है वो हमने यहाँ से ले, जो कैपेसिटर एसएमडी कैपेसिटर जो सिस्टम से आ रहा है, ऑडियो आ रही है, यानी 1 यूएफ कैपेसिटर के साथ यहाँ पे जो ऑडियो पिन आउट हो रही है इसके साथ अटैच कर लेनी है। ये जो एलसीडी की साउंड है वो आ रही है हमारी ऑन है। ठीक है जी। जैसे नहीं शो पे काम कर रहे हैं, यहाँ पे शोर बहुत ज़्यादा होता है साइडों से भी। Just read it. ये ठीक है जी, ये साउंड होगी, आ रही है आवाज़ भी। समय का भी ऐसे करके ठीक है, ये थे सोल्डरिंग कर देते हैं। फिर इसके साथ पॉइंट ऊपर दिए और साथ ही हल्का सा टच करना। इसमें इजाफा ना किया जाए, लाशों पर सियासत ना करें। ठीक है जी, ये हमारा मसला हो गया क्लियर अभी। ये ऑडियो आ रही है अभी। ऐसी मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। शुक्रिया।